हेलो एवरीवन, वेलकम टू द आवर चैनल। दोस्तों, आज हम देखेंगे वीकली करंट अफेयर तथा साथ ही उनसे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी। तो आइए चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की ओर। किसने एक राष्ट्रीय अभियान सुपोषित माँ अभियान शुरू किया है? तो दोस्तों, यह शुरू किया है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने। दोस्तों, यह राजस्थान कोटा में स्टार्ट किया गया है। इसका उद्देश्य नवजात और गर्भवती महिलाओं के स्वास्थ्य का ध्यान रखना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, बलवीर सिंह कुलार का निधन हुआ है, वह किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों, यह संबंधित है हॉकी से। 1966 में बैंकॉक एशियाई खेल में स्वर्ण पदक विजेता टीम में ये शामिल थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस दिन शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों, शून्य भेदभाव दिवस जो है 1 मार्च को मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, 2020 में विश्व उत्पादकता कांग्रेस का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो दोस्तों, यह किया जाएगा बेंगलुरु में, भारत के बेंगलुरु शहर में। और दोस्तों, यह जो है 6 से 8 मई तक आयोजित होगा। और दोस्तों, इसका जो है यह 19वां संस्करण होगा और इसका विषय होगा उद्योग 4.0 नवाचार और उत्पादकता है, जो चौथा औद्योगिकी क्रांति का प्रतिनिधित्व करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों, यह शुरू हुआ है उत्तराखंड के ऋषिकेश में। इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने किया। दोस्तों, यह हर साल 1 मार्च से 7 मार्च तक उत्तराखंड में आयोजित होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में किसने मोर टुगेदर नामक एक नया उपभोक्ता विपणन अभियान शुरू किया है? तो दोस्तों, यह शुरू किया है फेसबुक ने। यह भारत में फेसबुक द्वारा शुरू किया गया पहला ऐसा अभियान है। इसमें अगले कुछ हफ्तों में पूरे भारत में प्रसारित होने वाले 8 भाषाओं के विज्ञापन शामिल होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एकम उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों, एकम उत्सव शुरू हुआ है नई दिल्ली में। यह जो है 2 मार्च 2020 को आयोजित होगा। दोस्तों, इसमें जो है विकलांग लोगों की क्षमता और उद्यमिता के बारे में जागरूक करने के लिए यह अभियान चलाया जाएगा। और इस अभियान का आयोजन जो है न्यू दिल्ली में राष्ट्रीय विकलांग वित्त विकास निगम द्वारा किया जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, राजीव सूर्य ने अपने पद को छोड़ा हुआ किस कंपनी के अध्यक्ष और सीईओ थे? तो दोस्तों, यह थे नोकिया कंपनी के अध्यक्ष और सीईओ। 1 सितंबर से फेक्का लुका मात्सुरी इनका स्थान लेंगे। लुंडा मार्क वर्तमान में फोर्टम के अध्यक्ष एवं सीईओ हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत की फरवरी में बेरोजगारी दर बढ़कर कितने प्रतिशत हो गई है? तो दोस्तों, यह बढ़कर हो गई है 7.78%। और दोस्तों, यह रिपोर्ट जो है सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमिक द्वारा यह रिपोर्ट तैयार की गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, नासा के रोबोटिक लैंडर ने किस ग्रह पर कंपन की पुष्टि की है? तो दोस्तों, यह पुष्टि हुई है मंगल ग्रह पे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, नई विस्फोटक पहचान डिवाइस का अनावरण किस शहर में किया गया है? तो दोस्तों, इसका अनावरण किया गया है पुणे शहर में। और दोस्तों, इसका अनावरण किया है नेशनल वर्कशॉप ऑन एक्सप्लोसिव डिटेक्शन द्वारा विकसित किया गया है यह। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, पूसा कृषि विज्ञान मेला 2020 का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों, इसका उद्घाटन किया है केंद्रीय कृषि और विकास कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। और दोस्तों, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है 1 मार्च 2020 को।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, राखी गढ़ी एक पर्यटन स्थल बनेगा, यह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों यह जो है हरियाणा राज्य में स्थित है। यह गांव हड़प्पा सभ्यता, जिसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है, के सबसे प्रमुख और बड़े स्थलों में से एक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पेंशन अदालत का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों इसका उद्घाटन किया गया है जम्मू में, और इसका उद्घाटन किया है हमारे केंद्रीय राज्य मंत्री लोक शिकायत कार्मिक मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार और AAI ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो दोस्तों यह जो है त्रिपुरा राज्य और AIA ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। त्रिपुरा राज्य सरकार और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मैक्सिकन ओपन का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों यह खिताब जीता है राफेल नडाल ने, जो कि नंबर 2 खिलाड़ी हैं। इन्होंने टेलर क्रिच को 6-3, 6-2 से हराया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा ने ई विधान परियोजना लागू किया है? तो दोस्तों यह लागू किया गया है अरुणाचल प्रदेश की विधानसभा के द्वारा। इस योजना के तहत अरुणाचल प्रदेश विधान पूरी तरह से कागज रहित हो गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों यह स्थित है मध्य प्रदेश में। गंगा की डॉल्फिन और घड़ियाल की लुप्त जातियों के लिए यह जो है राष्ट्रीय चंबल मध्य प्रदेश फेमस है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत ने किसके साथ रक्षा सौदे पर हस्ताक्षर किया है? तो दोस्तों भारत ने आर्मेनिया के साथ जो है रक्षा सौदा समझौते पर हस्ताक्षर किया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस कंपनी पर 37 लाख का जुर्माना लगाया है? तो दोस्तों यह लगाया गया है सैमसंग पर। और यह किसके द्वारा लगाया गया है? तो दोस्तों यह लगाया गया है भारत के राष्ट्रीय मुनाफाखोरी निरोधक प्राधिकरण NNA के द्वारा यह जुर्माना लगाया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसने कैश म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो दोस्तों यह लॉन्च किया गया है ओप्पो के द्वारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, सऊदी अरब का ग्रीन कार्ड पाने वाले पहला भारतीय कौन बना है? तो दोस्तों यह बने हैं यूसुफ अली। यूसुफ अली जो है लुलु समूह के अध्यक्ष हैं। 2019 में इनको फोर्ब्स पत्रिका ने UAE में सबसे अमीर प्रवासी का दर्जा भी दिया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डिजिट्स इंडिया के नए CEO कौन बने हैं? तो दोस्तों यह बने हैं उनी राधाकृष्णन। और दोस्तों यह किसका स्थान लेंगे? तो दोस्तों यह स्थान लेंगे अमरेश गोडबोले का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, बहुभाषी अतुल्य भारत वेबसाइट का उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों इसका उद्घाटन किया हमारे पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व श्रवण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह मनाया जाता है 3 मार्च को, ताकि बहरेपन और श्रवण हानि को रोकने के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके। और इस वर्ष की थीम थी डोंट लेट हियरिंग लॉस लिमिट यू। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसके वितरण के लिए हमसफर मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों डीजल के वितरण के लिए हमसफर मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, BCCI ने नए मुख्य चयनकर्ता किसको बनाया है? तो दोस्तों यह बनाए गए हैं सुनील जोशी।
बीसीसीआई के स्थापना दिसंबर 1928 को हुई। इसके सीईओ हैं राहुल जौहरी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस देश के द्वारा कम दूरी की 2 मिसाइलों का प्रक्षेपण किया गया है? तो दोस्तों यह किया गया है उत्तर कोरिया के द्वारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसको आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों यह नियुक्त किए गए हैं सुभाष चंद्र गर्ग। दोस्तों यह राजस्थान कैडर 1983 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह मनाया जाता है 4 मार्च को। और दोस्तों यह क्यों मनाया जाता है? यह मनाया जाता है जो सड़क पर दुर्घटनाएं हो जाती हैं उनके दुर्घटनाएं ना हो, सड़क सुरक्षा जागरूकता फैलाने के लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक चैंपियनशिप कहाँ शुरू हुई है? तो दोस्तों यह शुरू हुई है हरियाणा में, हरियाणा के पंचकुला में। और दोस्तों यह इसका कौन सा, दोस्तों यह 68वां नंबर का था भारतीय पुलिस एथलेटिक चैंपियनशिप। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पे रहा है? तो दोस्तों भारत जो है शीर्ष पे रहा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने किस अभ्यास को स्थगित कर दिया है? तो दोस्तों भारतीय नौसेना ने जो है मिलान 2020 को स्थगित कर दिया है। और दोस्तों यह जो है कोरोना वायरस के कारण ऐसा हुआ है। और दोस्तों भारतीय नौसेना मिलान 2020 की शुरुआत 1955 में हुई। 2018 में अंडमान एवं निकोबार कमान में हुआ था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, आहार खाद्य एवं आतिथ्य मेले का 35वां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों इसका 35वां संस्करण शुरू हुआ है न्यू दिल्ली में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, 35वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2021 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो दोस्तों इसकी मेजबानी करेगा पुणे। दोस्तों यह जो है आयोजित किया जाएगा 3 से 7 जनवरी 2021 को। यह चौथी बार होगा जब शहर पिछले 100 वर्षों में प्रतिष्ठित बैठक की मेजबानी करेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो दोस्तों यह चुने गए हैं बेंजामिन नेतन्याहू। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, सरकार ने चीन में कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण कितनी सामग्री एवं दवा के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया है? तो दोस्तों यह लगाया गया है 26 पे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, इंडिया फार्मा 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों इसका आयोजन किया जाएगा गुजरात के गांधीनगर में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रज्ञान इनक्लेव 2020 कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों यह शुरू हुआ है न्यू दिल्ली में। इसका आयोजन सेंटर फॉर लैंड वारफेयर स्टडीज द्वारा किया जा रहा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, कितनी सार्वजनिक बैंक क्षेत्र के बैंकों का 4 बैंक में विलय हो रहा है? तो दोस्तों यह जो है 10 बैंकों का विलय हो रहा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क बनाने वाला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों यह बना है लग्जमबर्ग। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसको नया वित्त सचिव चुना गया है? तो दोस्तों यह चुने गए हैं अजय भूषण पांडे। दोस्तों यह महाराष्ट्र कैडर
1984 बैच के IAS हैं। इससे पहले आधार कार्ड जो है उसके यह मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, महिलाओं की ICC T20 रैंकिंग में कौन सी खिलाड़ी शीर्ष पर हैं? तो दोस्तों यह हैं शेफाली वर्मा। दोस्तों ये दूसरी भारतीय बल्लेबाज हैं जो फर्स्ट रैंकिंग पे आई हैं, और इनसे पहले जो आई थी भारतीय बल्लेबाज वह थी मिताली राज। शेफाली वर्मा न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स की जगह लेंगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, माइंडट्री ने अपने COO किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों यह नियुक्त किए गए हैं दया पात्रा नेवतिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, कोटे डी आइवर गणराज्य और किस देश ने स्वास्थ्य के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो दोस्तों यह दी है भारत ने। अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रमंडल पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार का विजेता नामित किया गया है? तो दोस्तों यह किए गए हैं जादव पायेंग। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका की 100 वुमेन ऑफ द ईयर की लिस्ट में कौन शामिल हुए हैं? तो दोस्तों यह शामिल हुई हैं इंदिरा गांधी, अमृता कौर, राजकुमारी अमृता कौर दोनों। दोस्तों जो इंदिरा गांधी हैं वो भारत की प्रथम और अब तक की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री हैं, और जो राजकुमारी अमृता कौर हैं ये जो है स्वतंत्र भारत की 10 वर्षों तक स्वास्थ्य मंत्री रहीं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने 500 T20 मैच खेलने वाले इतिहास के लिए पहला क्रिकेटर बना है? तो दोस्तों यह बने किरोन पोलार्ड। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, कितने कलाकारों को 61वें वार्षिक ललित कला अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं? तो दोस्तों यह किए गए हैं 15। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने वर्ष 2020 के लिए विश्व धरोहर सूची में कितने स्थानों को नामित किया है? तो दोस्तों यह किए गए हैं 2 स्थान। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसने सेबी स्कोर्स मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो दोस्तों यह लॉन्च किया है सेबी ने। दोस्तों सेबी का फुल फॉर्म होता है सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना हुई 12 अप्रैल 1992 को। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, और प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, पेप्सी का नया ब्रांड एम्बेसडर किसको चुना गया है? तो दोस्तों यह चुने गई हैं शेफाली वर्मा जो इंडियन क्रिकेटर हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, नमस्ते ओरछा उत्सव की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो दोस्तों यह की गई है मध्य प्रदेश राज्य में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, चाप चार कुट नामक त्यौहार किस राज्य में मनाया जाएगा? तो दोस्तों यह मनाया जाएगा मिजोरम में। 6 मार्च को यह मनाया गया। मिजोरम का सबसे बड़ा और सबसे खुशहाल त्यौहार यह है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में काब महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों यह शुरू हुआ है कोलकाता में। कोलकाता जो है पश्चिम बंगाल की राजधानी है, और यह हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। 5 मार्च से जो है यह 4 दिवसीय महोत्सव है। इसका उद्घाटन रवींद्र सैंडल कॉम्प्लेक्स में प्रसिद्ध पेंटर जोगन चौधरी ने किया। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट में देना है, किस केंद्र शासित प्रदेश में छात्र स्वास्थ्य कार्ड योजना शुरू की गई है? तो दोस्तों इसका आंसर आप कमेंट में दें, और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।